अस्सलाम वालेकुम भाईजान, जितने जितने कढ़ाई बनानी आ जाए। और यहाँ पे हम सालन बना रहे हैं, बहुत प्यारा चिकन बना रहे हैं। असल में आज हमें लेट हो गया तो हम कल से जब बनाएंगे तो शुरू से बनाएंगे। असल में हम अभी लेट बना रहे हैं वीडियो, तो कल हमारी वीडियो शुरू से बनाएंगे एंड तक। कल हम बनाएंगे चटपटे आलू। अभी यार पहली बार हम वीडियो बना रहे हैं और पहली बार सालन बना रहे हैं, तो थोड़ा लाइक वाइक देना, व्यूज़ देना भाई, सपोर्ट करो हमें, सही है। तो फिर इंशाल्लाह ऐसी कढ़ाइयाँ बनाएंगे, खर्चे करेंगे हम। तो अभी बस देखते रहें क्योंकि मैंने काम भी करना है। इसमें क्या क्या डाला है आप बता दें थोड़ा। इसमें भाई मैंने लाल मिर्ची डाली है, नमक डाला है। ये कितने किलो है? ये इसको बोलते हैं 3 पाव। अच्छा अच्छा, क्योंकि किलो हमने नहीं डाली, पहले हमारी कढ़ाई बहुत बड़ी है, ठीक है, भर गई है, तो इसलिए तो हम थोड़ा तफरी भी कर रहे हैं, मजाक भी कर रहे हैं। किलो चिकन इसमें नहीं बनता, इसमें 3 पाव बनता है या आधा किलो बनता है। 3 पाव मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा है, आधा किलो बनाना चाहिए था। जी। लेकिन आज हमें भूख ज़्यादा लगी हुई थी तो हमने इसको बना दिया। तो जब ये तैयार हो जाएगी ना तो फिर हम उसकी वीडियो अलग डालेंगे, सही है। तू भी खाएगा छोटे? हम तो खा ले पहले, तो फिर इसको बनाते हैं, सही है। ये देखेगा ये देखें गाइस, सब्सक्राइब करें। पानी छोड़ दिया है ताकि ये पक जाए, फिर हम इसको थोड़ी देर के बाद देखेंगे। 10 मिनट बाद हम आपको मिलते हैं। अभी ये 10 मिनट थोड़ा सही हो जाए, बन जाए, तो फिर इसको भूनेंगे, फिर बताएंगे इसको कैसे भूनते हैं, कौन कौन सा मसाला डालते हैं।